Good morning. Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is very important topic. That is for your, that is we will recapitulate whole syllabus in one lecture. Inshallah, we will try to complete in one lecture and I will say you the important points as well as important questions which will be posed you in the examination. Number one, in our syllabus there is the first lecture, that is Martin Luther King Junior, because senior is his father. He has written, which is in our syllabus, I have a dream. Maine aapko pehle hi kaha hai I B capital, H B capital, a small dream capital. Samajh rahe hain? Ye khayal rakhna hai. I have already told you that keep the name within inverted commas. Isn't it? I have a dream. It is known to you that where it has been delivered by Martin Luther King? Washington. Kis jagah par? यही याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है. वॉशिंगटन की जगह पर मार्च, किस जगह पर मार्च, ये सीजन ही है, मंथ नहीं है. हाँ, क्लोज द रोड, डोर को, हाँ, एंड रिमेंबर डोर बंद, हाँ दादा दा बंद, हाँ, यानी कि ही वॉज बॉर्न, कम से कम ये याद रखना है, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ. फैक्ट्स एंड फिगर्स में इतना ही ज्यादा नहीं रखना याद, ये कम से कम रहने चाहिए. एंड ये याद रखना है, थोड़ा इसके पेरेंट्स, अगर मे बी मैं आपको इससे पहले भी मैंने आपको कहा है, इफ दे विल से देयर मे बी द शॉर्ट क्वेश्चंस, राइट ए एसे अपॉन द पेरेंट्स ऑफ मार्टिन लूथर किंग. उस वक्त आप इतना लिख सकेंगे, और अपॉन हिज फैमिली में पेरेंट्स भी, वाइफ भी, तो यानी कि यहां स्पाउस भी है, इसकी वाइफ भी है, तो ये आप लिख सकेंगे. मगर इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, आपको याद रखना है, यू हैव टू रिमेंबर कि मार्टिन लूथर का जो फादर है उसका नाम भी मार्टिन लूथर था, मगर फर्क क्या है, ये सीनियर. हाँ, ये याद रखना है. जो उसका फादर था, जैसे कि उसका बाप, ये बाप होता है वैसा बेटा भी होता है. You have to remember this, that he was, that is his father, he was a strong figure against racial equality. Yani ki he was also against this racial discrimination. He has also fought against this, that there should not be the discrimination on the basis of the color. His father and his son was also like that, which we have already heard. In another question there may be said, write a essay or a short note upon the education of Martin Luther King or about his job. समझ रहे हैं? तो there you have to write this one. तो यहाँ important points क्या आपको याद रखने हैं? Martin Luther King, I have told you that he has become a Baptist. Baptist means cleric. ये priest. Baptist means priest. He has become priest at the age of 19 years. हाँ, you have to remember this. And you have to remember that he has done graduation in two subjects. Number one, sociology. Number second, divinity. समझ रहे हैं? I will repeat only important points. And he was awarded the doctorate, that is PhD, by Boston University. समझ रहे हैं? आप मैं ऐसे ही कहूँ क्योंकि इसे time लग जाएगा. And the topic of the PhD was systematic theology for Boston. समझ रहे हैं? And Nobel Prize, ये याद रखना है, important point. क्योंकि अगर वो कल मतलब long question में अगर आएगी ना, write a note upon the biography of the author Martin Luther King. उस वक्त आप इतने ही पढ़ सकते हैं, याद आपको होगी ना, फिर आप खुद भी लिख सकेंगे. हाँ, Nobel Prize, he was awarded the Nobel Prize, which is very very important. The date is important when he has been awarded the Nobel Prize. हाँ, कहाँ चला गया? हाँ, he was awarded the Nobel Prize in 1964. Remember this, 1964. And also he was awarded the Grammy Award in 1970. It is not so important as much as Nobel Prize. Now, this is about the author.
Now the summary. It has not a long summary, large summary. It has very small summary. In nutshell, we can say that the summary is about that there should not be discrimination on the basis of the color. As I have already told you that in USA, there was made a difference on the basis of the color. The blacks, they have been treated like the animals, like the dogs, as slaves, isn't it? And as Abraham Lincoln, who was the president of USA, he has made proclamation that there should be equality. But that has been only in the papers, but in practical, that has not been applied. Isn't it? You have to remember this. The important point is here is, while this speech has been delivered, I already told you that while it has been delivered, and date is necessary, facts and figures. When has been this speech delivered? 28 August 1963. Remember these points, write down these points, jot down these points. Huh. So, another point, important point is, what was the motto of the speech? Motto, ye speech usne kyun diya hai? Yani ki motto of the speech was, job and freedom for all the citizens of USA, that there should be equality. There should be the jobs and freedom for all the citizens of USA without any difference. As it is known to you that I already told you that there was made a difference on the basis of the color. The blacks have been treated like the slaves. And he, Martin Luther King, he was himself a black Negro. Is it clear? Also, so he told that he wants to get the freedom from this, but he gives citizens that there should be non-violence. That is, he gives stress on non-violence. He stressed for unity between blacks and whites. He said that there should be the unity between among whites and blacks, as has been said by the Gandhiji. Is it clear? This is and also there is a very beautiful line, a good line, which is the quote. Maybe they may say explain this quote. Maybe that is at the end. But he writes, Negro is still not free. As I told you that Abraham Lincoln has written in the Constitution that all the people should be treated equally, but in practical they are not free. He ends his speech, but with optimistic words. Magar last part jab ye speech apna de raha hai, usko pessimistic nahi hota hai, optimistic hota hai, nahi kuch na kuch hone wala hai. Ya kehta hai, Negro is still not free. Hai? So last part ye kya keh raha hai? We will be able to speed up that day when all the God's children, black and white men, will be able to join hands and sing the words of the old Negro spiritual, free at last, free. समझा ना? यानी कि इसको होप है कि कभी ना कभी हमें आजादी मिलेंगी. समझा ना? ये इसको ये क्योंकि ये मिसाल के लिए एक क्वेश्चन वहाँ पूछेंगे. Was the Martin Luther's kick pessimist or optimist? His approach was pessimist. He thinks that they will get the freedom. Or they will say that, has he hoped that they will get the freedom or not? I say, koi question puch jayegi, to you have to say that, yes, he has. And it is known to you that he repeats the word, I have dream, mujhe sapna hai. He has repeated the dream so many times. He has repeated this line, this quote. Close the door. This is about Martin Luther King's summary. Now, textual questions. We will discuss the textual questions only because the extra questions which they say, they will come from the summary. If you will study the summary wholly, if you have the time, you can also go through the text if you have the time. Because I have already taught you the text. If you have the time, you can go through. But at the time of examination, only look towards these important points. The question is, important thing is to understand the question. I am marking to some papers these days, and there the question has been posed. Write a report about something where 5 students will give their own views. मुझे लग रहा है 90% स्टूडेंट्स ने रिपोर्ट लिखा है. ये नहीं लिखा है कि जो 5 स्टूडेंट्स है वो अपने व्यूज देंगे. वो उन्होंने ऐसे डिफाइन ही नहीं किसी ने किया
मतलब बहुत कम स्टूडेंट थे, 5 या 6% स्टूडेंट थे, यानी कि बहुत उन्होंने अच्छा लिखा है, बहुत अच्छा, मगर जवाब गलत है। पहले क्वेश्चन समझना चाहिए, समझ रहे हैं? हाँ, क्या है? वाई आई हैव ए ड्रीम बीन कॉल्ड द डिफाइनिंग मूवमेंट ऑफ द अमेरिकन सिविल राइट्स मूवमेंट। आपको मैंने कहा है कि अमेरिका में एक मूवमेंट उससे पहले उठी थी जिसका नाम था सिविल राइट्स मूवमेंट। ये एक मूवमेंट, एक तहरीक वहां उठी थी, एंड अब ये कह रहा है कि अब इसको आई हैव ए ड्रीम को डिफाइनिंग कीजिए, इसको डिफाइन कैसे कर रहा है, यही लिखना है। फिर आप वही लिखेंगे, पहला थोड़ा लिखना है, क्या है, जैसे कि मैंने यहां क्वेश्चन में लिखा है। हाँ, और मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि फर्स्ट इंप्रेशन इज लास्ट इंप्रेशन, पहले अच्छा होना चाहिए, ठीक है? क्या है? द सिविल राइट्स मूवमेंट्स मोटिव वाज स्ट्रगल फॉर सोशल पॉलिटिकल राइट्स ऑफ द ब्लैक्स, है ना? यहां द सिविल राइट्स मूवमेंट्स मोटिव वाज स्ट्रगल फॉर सोशल पॉलिटिकल राइट्स ऑफ द ब्लैक्स, यानी कि उसका मोटिव यही था कि जो ब्लैक लोग हैं उनके मतलब जो राइट्स है, हुकूक है, उन पर काम करना। तो जो अब ये ड्रीम दे, ये के स्पीच दे रहा है मार्टिन लूथर किंग, तो उसका भी ही था ना, था कि ना, कह रहा ना इसी के बारे में, इसीलिए मतलब ये इसी को डिफेंड कर रहा है, समझ रहा है? अब आप यही लिखेंगे, फिर आप उसे स्पीच कहां दिया है, कैसे दिया है, क्या लोगों को कहा है, मगर पहले वो समझ में आना चाहिए, समझ आ रहा है, समझ आ रहा है या नहीं? क्वेश्चन नंबर सेकंड, व्हाट आर द वेरियस काइंड्स ऑफ इनजस्टिस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर टेक्स्ट बुक में वो क्वेश्चन पूछेंगे तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है 100%, अगर टेक्स्ट बुक में, हाँ 100%, अगर फिर भी टेक्स्ट बुक में नहीं, अगर ऐसे ही क्वेश्चन कहेंगे, मगर ये जवाब आपको लिखना ही पड़ेगा किसी ना किसी क्वेश्चन में, वो क्वेश्चन कैसे वो पूछेगी क्या है, यानी कि आपको लिखना है। व्हाट आर द वेरियस काइंड्स ऑफ इनजस्टिस दैट वर मेटेड आउट टू द अफ्रीकन अमेरिकन इन अमरीका, यानी कि यूएसए में जो इनको ब्लैक्स को वो इनजस्टिस हुआ करता था, व्हाट वाज दैट, क्या था ये पॉइंट से, यू कैन सी योरसेल्फ दे वर विक्टिम्स ऑफ पुलिस क्रुएल्टी, है ना? हाँ, दे वर डिनाइड द गुड जॉब्स, दे वर डिनाइड टू सिटे ऑन द मॉटल्स एंड होटल्स ऑफ द सिटीज, दे वर नॉट पेड इक्वली फॉर देयर वर्क, दे वर फोर्स्ड टू लिव इन गोथास, गोथास आई टोल्ड यू दैट हटस, दे वर नॉट अलाउड टू लिव इन द गुड हाउसेज, they were not allowed to vote for to participate in politics, the black children were exposed to their selfhood, yani these are the some important points I say that in one year under way aapko ye question mein likhna hoga kisi na question ek wahan question to matlab agar short question hoga ye yaad rakhna hai aapko ha question number 3 despite the injustice suffered by african americans king paints ए पिक्चर ऑफ इंटीग्रेटेड एंड यूनिफाइड अमरीका फॉर द ऑडियंस कमेंट, यानी कि आपको मालूम है कि उनको वहाँ बहुत सारी मुश्किल थी, बहुत सारी परेशानियाँ थे, फिर भी ये कहता है मार्टिन लूथर किंग कहता है कि हमें मतलब इकट्ठे होना चाहिए, यूनिटी में इतफाक है ना, वही जो यहाँ क्वेश्चन है, क्वेश्चन का मेन यही है। तो आपको क्या करना है, पहले यहाँ क्या कहता है मेन क्वेश्चन में जवाब कैसे लिखेंगे, जैसे कि मैंने भी यहाँ लिखा है, did not divide the people, पहले ही मतलब लोगों को डिवाइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम है कि मतलब जो हुकूमरान है उनका मेन मोटिव ये तो है डिवाइड एंड रूल, वो लोगों को डिवाइड करते हैं, इसका ख्याल रखना चाहिए, समझ आ रहा है, यही आपको लिखना है। और क्या, हाँ, यानी कि मैंने आपको कहा है कि इब्राहिम लिंकन ने मतलब कहा है प्रोक्लेमेशन एक्लेमेशन, यानी कि ऑल आर इक्वल उसने उसमें कहा है, बट इन रियलिटी में अगर हम कहेंगे इन रियल लाइफ अमेरिकन अफ्रीकन इज वायर सिटल विक्टम्स ऑफ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, है ना, मतलब जब उसने लिखा है उस वक्त भी अगर हम देखेंगे थोड़ा आज भी होगा है? तो यही आपको आप डिफेंड करना है, बाकी वही स्टोरी लिखनी है, कब स्पीच दिया है, वहां क्या कहा है, थोड़ा मतलब क्वेश्चन का टच होना चाहिए, समझ रहे हैं, बाकी उसी के इर्द गिर्द घूमना है, बाकी कुछ नहीं। हाँ, मेंशन द लिस्ट ऑफ द ड्रीम्स दैट King spells out in his speech, which one do you appreciate the most and why? Question, फिर से मैं यही कह रहा हूँ, पहले क्वेश्चन समझने चाहिए। हाँ, यानी कि ये कह रहा है mention the list of dreams, आपको कहना है कि मतलब कौन कौन से ड्रीम उसने यहाँ कहा है, क्यों कौन कौन सा सपना उसने कहा है, फिर आपको एक ड्रीम कहना है जो आपको पसंद होगा, जो आपको लगेगा कि ये ठीक है, वही यहाँ लिखना है क्वेश्चन में, समझ आ रहा है? हाँ, देयर आर सो मेनी, ये तो सीधी बात है, आपको देखा होगा बहुत सारे ड्रीम्स थे, है? एक ये था आई हैव ए ड्रीम, हाँ मैं अब शॉर्ट में कहूंगा, मैंने यहाँ अंडरलाइन करके रखा है, सन ऑफ द फार्मर स्लेव एंड सन ऑफ द फार्मर स्लेव ओनर्स विल बी ट्रीटेड इक्वली, हाँ ना, यानी कि जो मतलब गुलाम हो गए या जो ये क्या कहते हैं उनके मालिक हो गए, उनके बच्चे एक जैसे होने चाहिए, ये एक ड्रीम था। एक ड्रीम था स्टेल विल बी जेयर शुड बी फ्रीडम एंड जस्टिस, और एक ड्रीम था नॉट जजेड बाई द कलर, मैं शॉर्ट कह रहा हूँ,
और एक था दैट द बॉयज विल ज्वाइन द हैंड्स, लिटिल बॉयज विल ज्वाइन द हैंड्स विदाउट एनी डिफरेंस। हाँ, तो अब आपको कहना है कि अब आप पर है कौन, आपको कौन सा ड्रीम पसंद आया है, या आपकी अपनी मर्जी है कोई क्या लिखेगा। तो मैंने यहां लिखा है आई अप्रिशिएट द मोस्ट ब्लैक बॉयज एंड गर्ल्स विल बी एबल टू ज्वाइन द हैंड्स, मैंने ये लिखा है। अब हमें कहना है, डिफेंड करना है क्यों, कैसे, समझ रहे हैं, ये आप पर है आपको लिखेगी। हाँ, ये भी कल वो पूछेंगे किसी भी सूरत में, ये जरूरी नहीं ऐसे ही, वो कहेंगे विच ड्रीम इज गुड अकॉर्डिंग टू यू, समझ रहे हैं, देर आर सो मेनी ड्रीम्स, समझ रहे हैं। तो ये मतलब ऐसी, और जो मैंने कहा है अगर आप इसी पर मतलब इतना ही पढ़ेंगे, मैं 100% कह रहा हूँ, 100% आपको वहां मतलब अब क्वेश्चन देखना है। अगर आप कहेंगे सर हमें डायरेक्ट गेस दो, वो क्या पूछेंगे, उसका मन है मुझे आपको पेपर देना है, समझ आ रहा है। हाँ, और एक है, किंग रेफर्स टू हिज ड्रीम एज वन दैट इज डीपली रूटेड इन द अमेरिकन ड्रीम, व्हाट डज ही मीन, यानी कि ये कह रहा है इस अपने ड्रीम को, ये कह रहा है कि ये जो इनकी मतलब जो इसका ड्रीम है ये वहाँ की मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ था, क्योंकि मैंने आपको कहा पहले ही कि इब्राहिम लिंकन ने पहले ही कहा है इसके बारे में, है यानी कि उसके बारे में पहले ही उसने कहा है, तो वो इसको मतलब उसी की रेफरेंस दे रहा है। और आपको मैंने कहा कि ग्रेट पर्सनालिटीज की या ग्रेट बुक्स की भी रेफरेंस यहाँ दे रहा है। तो अब है यहाँ आपके टेक्स्ट बुक पर, टेक्स्ट बुक पर ग्रामर भी थोड़ा है अगर हम देखेंगे, मगर ज़्यादातर आज तक एग्जाम में उन्होंने नहीं पूछा है, आज तक नहीं पूछा है, मगर मे बी क्योंकि आपके टेक्स्ट बुक पर है, मे बी वो पूछ भी सकिए, अगर किसी को टाइम मिलेगा तो इट इज़ बेटर टू सी दैट ऑल्सो, है अगर आप देखेंगे तो वही ठीक रहेगा, मगर आज तक नहीं पूछा गया है, क्योंकि सिलेबस में अगर हम देखेंगे तो सिलेबस में ग्रामर नहीं है, मगर कभी हो सकता है कोई इवेल्युएटर ऐसे भी होगा। अनदर क्वेश्चन, दिस लेसन इज टॉपिक इज हाउ टू चेंज ग्लोबलिज्म। हाँ, यानी कि मैंने आपको कहा है कि इसका लिखने वाला, फिर मैं कह रहा हूँ, डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डेथ यू हैव टू रिमेंबर दैम, ये आप खुद ही इरादे रखेंगे, दीज आर सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट, दैट इज ही वॉज बॉर्न ऑन 3rd November 1933, रिमेंबर दिस, ही वॉज बॉर्न एट, दिस इज इम्पॉर्टेंट, शांति निकेतन, शांति निकेतन आपको मैंने उसी वक्त भी कहा, ये टैगोर का एक स्कूल था जहाँ वो पढ़ा रहा था, ओपन में फॉरेस्ट में। अगर आप इतने ही पॉइंट याद देखिए ना, आई गिव यू एश्योरेंस दैट यू विल राइट 100%, यही लिखना है, बाकी कुछ नहीं है। हाँ, जिसका आज नाम है विश्व भारती, हाँ, उस टैगोर की जो स्कूल है शांति निकेतन, ये बंगाल में था उस वक्त, ये बंगाल था, मतलब जब टैगोर ने वहाँ स्कूल ओपन किया था, क्योंकि उस वक्त यहाँ ब्रिटिश की हुकूमत थी, तो उस वक्त ये बंगाल में था, तो आज ये बांग्लादेश में है, हाँ, आज ये बांग्लादेश में है, आज बांग्लादेश के अंडर हुआ रहा है। अगर हम देखेंगे अमृत का माने, वर्ड अमृत का ये माने है इमार्टल, क्योंकि वहाँ ये भी आप लिख सकते हैं हिज नेम इंडिकेट इज इमार्टलिटी, फिर आप कैसे लिखेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट से। हाँ, और ये भी याद रखना है, इसको भी नोबेल प्राइज मिला है, यानी कि दोनों को नोबेल प्राइज मिला है, हमने देखा है इसको नोबेल प्राइज मिला है इकोनॉमिक्स में। ये भी शार्ट क्वेश्चन हमने ये भी पूछ सकेंगे, एट विच डेट ही हैज बीन अवार्डेड नोबेल प्राइज एंड इन विच सब्जेक्ट, समझ रहा है, ये याद रखना है। हाँ, और पेरेंट्स और स्पाउस जो मैंने वहां भी कहा है, देखो मतलब फिर आप कहेंगे सर वहां उन्होंने कंसेप्चुअल क्वेश्चंस कहे हैं, हमें हमने वो पढ़े नहीं, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस यही हैं, यही पूछे जाएंगे इसी समरी में, ज्यादा से ज्यादा वो कहेंगे इसके पेरेंट्स के बारे में, उसके वाइफ के बारे में, स्पाउस तो उसकी वही है, उसका थोड़ा हस्बैंड होगा, इसकी तो वाइफ ही होगी, तो ये यू कैन राइट दिस। और एजुकेशन ये आप देख सकेंगे कि कहाँ से कहाँ उसने एजुकेशन हासिल किए हैं, एजुकेशन तो ज़्यादा उसने प्रेसिडेंसी कॉलेज इन कलकत्ता में, जिसको आज कोलकाता कहते हैं, वहाँ से हासिल किए हैं, उसने बीए किया, एमए किया, पीएचडी सी किया है ट्रिनिटी कॉलेज से कैम्ब्रिज में, तो डेट्स यहाँ लिखे हुए हैं, मे बी वो डेट्स मत भी कहेंगे, इंपॉर्टेंट ये भी याद रखना है, यू हैव टू रिमेंबर देम ऑल्सो। और जॉब्स उसने कौन कौन सा जॉब किया है, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, मैंने कहा ना कि अगर आप शार्ट क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाएंगे, इसके अलावा कुछ नहीं होगा। हाँ, यानी कि कलकत्ता में उसने पीएचडी किया है, फिर ये दिल्ली स्कूल में चला गया है, फिर लंदन चला गया है, फिर ट्रिनिटी कॉलेज, फिर हार्वर्ड, तो डेट्स यहाँ हैं, डेट्स यू कैन सी योरसेल्फ, दीज आर सम इम्पॉर्टेंट बुक्स, मे बी वो मैं एक बात कहें कि व्हाट आर द लिटरेरी, व्हाट इज द लिटरेरी कंट्रीब्यूशन ऑफ द ऑथर है, तो ये नोबेल प्राइज जो मैंने आपको अभी कहा है, अवार्ड एंड प्राइजेस इसको कौन कौन से मिले हैं, अगर अलग से वो कहेंगे विच अवार्ड आर नो प्राइजेस हैज बीन गिवन टू दिस राइटर। अब जो हमारा मेन लेसन है दैट इज समरी, तो मैंने उस वक्त भी आपको कहा है अगर हम टेक्स्ट पर इसकी जाएंगे तो टेक्स्ट बहुत यहाँ मतलब डिफिकल्ट है,
तो आप समरी में थोड़े अगर आप इंपॉर्टेंट पॉइंट से याद रखेंगे तो उससे आपको मदद मिलेगा, समझ रहे हैं? हाँ, क्या है? हाउ टू जज ग्लोबलिज्म, जो मैंने आपको कहा है, इन ग्लोबलाइजेशन कल्चर्स ऑफ द वर्ल्ड बिकम वन विथ ट्रेड, यानी कि मैंने आपको उसी वक्त भी कहा है कि ग्लोबलिज्म का माने है जो मतलब ये दुनिया है ये ग्लोब की तरह बन गया है, यानी कि जैसे आप ग्लोब देखते ना, जो हम ग्लोब दिखाते हैं, यानी कि इसका माने ये ट्रेड की वजह से हुआ है ना। यहाँ जो हम बनाते हैं वो दूसरे ममालिक में होता है, दूसरे कंट्रीज में होता है, वही तो ग्लोबलिज्म की कंसेप्ट है। मगर जो इसका कहने का मतलब ये है, मेन यहाँ है ग्लोबलाइजेशन नॉट वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। मेन जो यहाँ आथर का कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं कि जो ग्लोबलाइजेशन है शायद वेस्टर्न लोगों ने दिया है, अंग्रेज लोगों ने दिया है, उनकी देन है। ये कहना नहीं, उनकी देन नहीं है, इसमें हर किसी ने कंट्रीब्यूशन किया है। जो उन्होंने किया है इसको वेस्टर्नाइजेशन कहते हैं, वो अलग कॉन्सेप्ट है। समझ आ रहे हैं? समझ आ रहे हैं? तो वही यहाँ ये कह रहा है, This is not totally the concept of the West. ये totally concept नहीं, but this is the result of the cultural exchange between East and West. इसमें हर कोई है, East और West, समझ रहे हैं? हर कोई है। It was wrongly considered same as westernization. ये गलत लोग समझते हैं कि शायद westernization है। ये westernization वो अलग concept है, globalization अलग concept है। ये याद रखना है आपको। हाँ, अब ये कैसे डिफेंड कर रहा है? ये तो कहना तो आसान होता है, कह के तो हमें मतलब डिफेंड करना होता है। तो ये फिर उसके आर्जन पर जाता है कि ग्लोबलाइजेशन कहाँ से आया है, इसकी वजूद क्या है। तो वो मतलब इस वजूद से डिफेंड करते हैं अपने आप को, इस कंसेप्ट को, समझ आ रहे हैं? यानी कि ये ग्लोबलाइजेशन हेरिटेज है, कि ये हर किसी की है विरासत, है हर किसी की है, हर किसी कंट्री ने इसमें मतलब कंट्रीब्यूशन किया है। तो ये यहाँ फिर ये यहाँ ये भी दिखा रहा है कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो हमने वहाँ टेक्सी में भी पढ़े हैं, जहाँ वेस्टर्न का कोई मतलब दाखिल नहीं, मुदाखलत नहीं थी, वेस्टर्न ने उसमें कोई नहीं कुछ नहीं किया। जैसे मतलब वो प्रिंटिंग प्रेस के बारे में कह रहा है ना, बुक्स के बारे में कह रहा है। तो इसी तरह ये कह रहा है, हाँ, यानी कि ग्लोबलाइजेशन इंडिपेंडेंस एंड मूवमेंट, यानी बहुत सारे मूवमेंट्स ऐसे हैं जहाँ की वेस्ट ने कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया है। हाँ, ओमिशन एंड कमीशन, यानी कि आपको बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन लगाए जाते हैं इस पर, बहुत जगह ये मतलब इसको लोग मतलब कंसिडर नहीं करते हैं, वो ये क्या कह रहा है। तो फिर से मैं कह रहा हूँ, अगर आप इस पर टैक्स पर जाएंगे तो टैक्स थोड़ा डिफिकल्टी है। अब आप अगर कोई जाएगा भी, अब वो जो हेडिंग है सेम हेडिंग, इस पर थोड़ा नज़र डालेंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि क्या है। मे बी वो अगर क्वेश्चन पूछेंगे शॉर्ट क्वेश्चन, तो उन्हीं हेडिंग्स पर, मिसाल के लिए हाउ टू जज ग्लोबलिज्म, पहले ये क्या कह रहा है। हाँ, जो मैंने अभी कहा है, ए ग्लोबल हेरिटेज, यानी कि ये इसकी ये हर किसी की विरासत है, ये खालिस वेस्टर्न लोगों की विरासत, ये इसी को यहाँ ये डिफेंड कर रहा है, समझ आ रहा है? ये मैं टेक्स्ट आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपको लगना चाहिए कि हाँ, ग्लोबल इंडिपेंडेंस एंड मूवमेंट, यानी कि बहुत सारे मूवमेंट्स थे जहाँ की वेस्टर्न का कोई मुदाखलत नहीं हुआ है। जैसे मैंने कहा, बहुत सारे मतलब जैसे प्रेस था, जैसे बुक्स थे, वो चाइना से आए हैं, या मैथमेटिक्स जो सऊदी या इंडिया से आया था। तो इसका कहने का मतलब यही है, यहाँ ये इसी को डिफेंड कर रहा है। इसी तरह है आर द, हाँ, इम्पॉर्टेंट, क्योंकि ये समरी में मैंने नहीं कहा है, इसीलिए मैंने यहाँ अब थोड़ा यहाँ कहा है। ये क्वेश्चन खुद ही कहता है, जैसे मैंने आपको कहा है कि जैसे इकबाल शिकवा और जवाब शिकवा जो उसने लिखे हैं, शिकवा में वो खुदा को क्वेश्चन कर रहे हैं, फिर जवाब शिकवा में खुद ही जवाब दे रहा है। इसी तरह यहाँ जो आथर है अमरेंद्र सेन, ये क्वेश्चन करता है, आर द पोअर गेटिंग पोअर विद द हेल्प ऑफ दिस ग्लोबलाइजेशन, क्या गरीब ग्लोबलाइजेशन गरीब होते हैं, ये क्वेश्चन पहले करता है। फिर ये कहता है नहीं होते, नहीं होते। मिसाल अगर वो कल आपको क्वेश्चन वो पूछेंगे, आर द पोअर गेटिंग पोअर, आपको नहीं नहीं दे डिडंट बिकम पोअर विद हेल्प, क्योंकि आपको मालूम है पहले पहले मतलब जो अमीर लोग थे उन्होंने गरीब को दबा के रखा था, वो बात भी नहीं करते, स्लेव सिस्टम था उस वक्त, आज तो नहीं है। आज गरीब भी अगर मेहनत करेगा वो भी कुछ कर ना सकेगा, समझ आ रहा है? तो ये एक हेडिंग है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि समरी में मैंने ये नहीं कहा है। ग्लोबल जस्टिस, हाँ, ग्लोबल जस्टिस एंड बार्गेनिंग प्रॉब्लम, क्या ग्लोबल जस्टिस दे रहा है, क्या इसे बार्गेनिंग होती है, मतलब गलत होता है या नहीं? तो ये नहीं होता है, ये बेनिफिट इसे हर किसी को मिलता है। एंड एनालॉजी विद द फैमिली, यहाँ ये यही दिखा रहा है कि मतलब ये कहाँ से स्टार्ट हुआ है, कहाँ से एंड हुआ है। ऑल्टरिंग ग्लोबल अरेंजमेंट्स, कि जो ग्लोबल अरेंजमेंट्स हैं क्या हमें ये चेंज करने हैं। इंस्टीट्यूशंस एंड इनइक्वलिटी, यानी क्या ग्लोबलाइजेशन से इनइक्वलिटी होती है, नहीं होती है, हा? ये इक्वलिटी पर स्ट्रेस दे रहा है।
हाँ, ओमिशन एंड कमिशन, यानी कि उसे कौन कौन से चीज इसमें हमने इंक्लूड किया है, कौन कौन से नहीं किया है। मैं जल्दी जल्दी इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये सम अप है। हाँ, फेयर शेयरिंग ऑफ ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज, यानी कि ग्लोबल में हर किसी को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए। एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट में, यानी कि जो गरीब ममालिक है उनका जो एक्सपोर्ट है इसको एक्सेप्ट करना चाहिए, समझ रहे, और वहाँ इम्पोर्ट भेजना चाहिए, तो तब हर किसी का मतलब इसमें ये होगा। टेक्सचुअल क्वेश्चन, कंट्री टू द कॉमन परसेप्शन, सेंस इज द एक्टिव एजेंट ऑफ द ग्लोबलाइजेशन लोकेटेड फार फ्रॉम द वेस्ट, गिव टू इलस्ट्रेशंस टू प्रूव द ट्रूथ ऑफ हिज असर्शन। यानी कि जो मैंने आपको पहले ही कहा है, ये कह रहा है कि जो ग्लोबलाइजेशन है उसमें हर किसी जगह वेस्ट का इन्फ्लुएंस नहीं है, बहुत सारी जगह जहाँ वेस्ट को मालूम नहीं है। मिसाल के जो मैंने आपको कहा है, हाँ, ग्लोबलाइजेशन ये क्या कहते हैं, मैंने आपको कहा है इसके आर्जन के बारे में, एक मैथमेटिक्स और एक क्या कहते हैं बुक्स, बुक आर प्रिंटिंग प्रेस, तो उसके मतलब उसमें वेस्ट का कोई मतलब मुदाखलत नहीं है, तो यू कैन सी दिस योर सेल्फ नाउ। हाँ, अनदर क्वेश्चन इज, इन द एसेंशियल एसर्ट इज दैट आवर ग्लोबल सिविलाइजेशन इज वर्ल्ड हेरिटेज। जो मैंने आपको कहा ये हर किसी की विरासत है, वे वेस्टर्न लोग की विरासत नहीं है, ये नहीं समझना। हाउ डज ही आर्ग्यू द केस, डू यू एग्री विद हिम, गिव रीजन द आंसर। क्या आप उसे एग्री होते हैं, मुतफिक होते हैं? अगर होते हैं तो ठीक, कभी कहेंगे नहीं मैं उसे मुतफिक नहीं हो रहा हूँ, मगर इसको डिस्कस करना है, रीजन देना है, ठीक है। तो ये यहाँ पर है, आप कैसे इसको डिस्कस करेंगे। हाँ, वाइल टेकिंग द डिस्ट्रीब्यूशन फेयरनेस, सैन यूजेस द एनालॉजी ऑफ द फैमिली एक्सप्लेन द यूज। हाँ, ही बिलीव्स, जो मैंने आपको पहले ही कहा है, हाँ, यानी कि ये कह रहा है कि जो मेन कंसेप्ट यहां कह रहा है, हाँ, इसके कहने का मतलब ये है कि जो गरीब है, गरीब उससे गरीब नहीं होते हैं, हर किसी को यहां मतलब मदद मिला है, अगर गरीब को भी अमीर को भी, डेवलपमेंट हर किसी के लिए हुई है, ये पर्टिकुलरली अमीर के लिए नहीं हुई है। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, इवन दो सैन ग्लोबलाइजेशन ही अवेयर दैट इट फॉट विद प्रॉब्लम्स, व्हाट अकॉर्डिंग टू हिम इज द रियल इशू दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड। दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर वो मतलब पूछे जाएंगे क्वेश्चन ये टेक्स्ट में, तो इसमें यह इंपॉर्टेंट है, क्या है कि उसने बहुत तारीफें की हैं ग्लोबलाइजेशन के, मगर आपको मालूम है कि हर किसी के अपने अपने नुकसान भी होते हैं। हम ये नहीं कहें कि 100% ठीक है, अब इसके कुछ मतलब डिमिट्रीज भी हैं। वो कहेंगे व्हाट आर द डिमिट्रीज ऑफ द ग्लोबलाइजेशन अकॉर्डिंग टू सैन, आप कहेंगे सर हमने पढ़ा नहीं, वो यही क्वेश्चन है, व्हाट ग्लोबल, व्हाट सैन सेज दैट देयर आर सम फॉल्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन, वो यही है। तो वो मैंने यहाँ लिखे हैं, तो वो क्या क्या है, यानी कि आपको मालूम है कि मल्टीनेशनल कंपनीज हुए, बहुत सारी कंपनीज, आप मतलब जब कंपनीज हुए तो आपको मालूम है कि वहाँ बहुत सारी मशीनज हैं ना, मतलब बहुत आप लिख सकेंगे ये, या एक्सपोर्ट फॉर पुअर कंट्रीज, जो मैंने भी कहा है जो गरीब ममालिक हैं बेचारे वहाँ से माल नहीं लेते हैं, या उनके पास इतने सोर्सेज नहीं होते हैं, तो मतलब यही आपको कहना है कि ये सैन भी कह रहा है। अब लास्ट चैप्टर, तो ग्रामर के लिए मैंने आपको फिर वही कहा है कि सिलेबस में नहीं है, आज तक नहीं पूछा गया है, बट इफ यू हैव टाइम यू कैन गो थ्रू द ग्रामर। हाँ, बट ओनली विच इज अपॉन योर टेक्स्ट, दिस इज वेरी, दिस इज इजी, दिस वन इज इजी। द डॉग दैट बिट द पीपल, ये मैंने आपको पहले ही कहा है कि यहाँ जो आथर हैं ये ऑटोबायोग्राफिकल हैं, ये याद रखना है आपको, ये ऑटोबायोग्राफिकल हैं, आथर की अपनी जिंदगी के बारे में है। तो अब ये खुद ही आप याद रखें कि ये कब उसकी, कब ये बार्डन हुआ है, कब डेथ हुई है। तो ये मैंने आपको कहा है जो आथर है ये कार्टूनिस्ट था, आथर था, ह्यूमरिस्ट था, और जर्नलिस्ट और प्ले राइट, यानी कि ये क्वालिटीज उसमें थे जो मैंने यहाँ लिखे हैं। एजुकेशन के बारे में आप खुद ही देखेंगे आप, यानी कि कोलंबस में उसने एजुकेशन हासिल किए हैं। तो जो अब हमारा मेन, अब ये खुद ही देखेंगे जो मैंने आपको पहले भी कहा है, अब समरी में क्या है, यानी कि द ह्यूमरस स्टोरी, ये ह्यूमरस है या मजा है, मजा आया है ना, ये क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे वहां जरूर 100%। What are the humorous elements in this? How this makes you laugh? वो तो सीधी सी बात है, ह्यूमर जहाँ होगा, मजाक होगा, वहाँ तो हंसी तो आएंगी, यही क्वेश्चन होगा 100%, इस पर क्वेश्चन होगा। वो कैसे पूछेंगे, क्या पूछे, वो अलग बात है। द ह्यूमरस स्टोरी द डार्क डेड बी द पीपल इज एन एक्सट्रैक, ये याद रखना है, जेम्स थर्बर इसका लिखने लगे, आपको मैंने पहले कहा है, ये एक्चुअली उसने एक उसकी एक किताब से निकाला गया है जिसका नाम है माई लाइफ एंड हार्ड टाइम्स, माई लाइफ एंड, वहां से ही निकाला गया है ये, एक एक्सट्रैक्ट वहां से नहीं, कुछ पेजेस या कुछ चैप्टर्स वहां से निकाले गए। ये ऑटोबायोग्राफिकल, जो मैंने आपको कहा है कि उनके फैमिली में एक डॉग होता है
जिसका नाम मगस होता है, समझ आ रहा है? तो आपको मैंने वो कहा है कि वो परेशानी होती है उनके लिए, उसने हर किसी को वो बाइट कर रहा था एक्सेप्ट मदर को नहीं, क्योंकि मदर लव्स हिम, मदर उसे प्यार कर रही थी, तो ज़्यादातर उसको साथ उसने बाइट कभी नहीं किया। एक बार कोशिश की है मगर फिर भी बाइट नहीं किया है, उस वक्त तो माँ ने उसको मारा था, तो उसने कोशिश की है मगर फिर भी नहीं किया है। तो ये बहुत आसान है, इसमें मतलब यही स्टोरी है, इसमें क्वेश्चंस भी इजी हैं क्योंकि ये स्टोरी टाइप है, इसमें आप लिख सकेंगे। डिस्क्राइब हाउ थर्बर यूजेस द फिगर ऑफ द मगस टू क्रिएट एन इवेंटफुल स्टोरी दैट प्रोवाइडेड नॉट ओनली ह्यूमरस बट एन इनसाइट इनटू द ह्यूमन बिहेवियर। यानी कि यहाँ हमें क्वेश्चन कह रहा है कि आप कहो कि जो मगस ने ये स्टोरी लिखी है, मैंने आपको बताया ये ह्यूमरस है, मजा किया है, और ये हमें ह्यूमन बिहेवियर दिखा रहा है। मिसाल के लिए ह्यूमन बिहेवियर ये है, मगस ने जब उस कुत्ते ने उसको परेशान किया तो उसने उसको ऐसे घुमाया है ना, ये ह्यूमन बिहेवियर है। ह्यूमन फिर देखता है कि ये जानवर है, क्या जानवर को मालूम होता है माँ उसको इतनी प्यार कर रही थी फिर भी मारा इसको, फिर भी वो एनिमल था। हाँ, यानी कि यही आपको लिखना है। इसी तरह व्हाट डज द स्टोरी रिवॉल्व अबाउट द इंटरपर्सनल डायनामिक्स ऑफ द थर्बर, हाउ डज द ट्रीटमेंट ऑफ द मगस डिफर फ्रॉम द मदर एंड हर चिल्ड्रन। आपको यही यहाँ कहना है कि जो बच्चे आथर या उसका भाई या बाकी वो इसके साथ कैसे ट्रीट करते थे, ये मदर कैसे करती थी, यही लिखना है। वो तो मैंने आपको पढ़ाया है, बहुत आसान है, ये ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। आइडेंटिफाई द वेरियस लिटरेरी, हाँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बार बार कह रहा हूँ, दिस इज इंपॉर्टेंट। आइडेंटिफाई द वेरियस लिटरेरी डिवाइसेस यूज्ड बाय थर्बर, यानी कि लिटरेरी डिवाइसेस का मानी होता है सिमिली कहाँ इसने की, मेटाफर कहाँ किए, पर्सनिफिकेशन कहाँ किए, आइरनी कहाँ किए हैं, है? तो वही तो ज़्यादातर इसमें कौन कौन सा हुआ है इस्तेमाल, एग्जैग्रेशन बढ़ा चढ़ा के पेश करना, यानी कि उतना मामा नहीं है जैसे कि आथर पेश कर रहा है, फिर ऐसे हुआ, फिर वो चुमनी गिर गई, फिर वहाँ जो वो मतलब बाकी चीज़ है वो गिर गए, यही कहना है। सार्किसिज्म यानी कि तनजिया कैसे करता है, इसी तरह बहुत से यहाँ हुए हैं हाइपरबॉल, ये भी बढ़ा चढ़ा के, डिक्शन टोन आइरनी यानी कि हैरान होते, यही चीज़ से की है, वही हमें दिखाने हैं कि कहाँ क्या हुआ है। यू कैन सी दैट योर सेल्फ आइडेंटिफाई एनी वन ह्यूमरस एपिसोड फ्रॉम द टेक्स्ट एंड डिस्क्राइब इट इज इम्पैक्ट ऑन यू एज ए रीडर। कोई भी इंसिडेंट आपको लिखना है, कोई ह्यूमरस जहाँ आपको, कोई लिखेगा जब मतलब वो उसने ऐसे उसको घुमाया है, है? कोई लिखेगा जब माँ ने उसको मारा है, जो आप चाहेंगे। कोई लिखेगा मैंने यहाँ लिखा है जब वो माँ ने सुना है कि वो डॉक्टर आने वाली है वहाँ होटल में, तो वो उसके पास चली गई, उसने कहा कि मुझे कुछ कहो इसके में कैसे इसको, उसने कहा है कि यू शुडेंट थिंक दैट ही विल बाइट एंड ही विल नॉट बाइट, यानी कि आप ये सोच के जाओ कि वो आपको नहीं काटेगा फिर वो नहीं काटेगा, ये तो मतलब मजाक है ना, क्या सोच के जाएंगे। हाँ, तो ये आप पर है। अब ग्रामर मैंने आपको कहा है, ये ग्रामर नहीं है आपके बुक में, ये नहीं पूछा जाएगी जो टेक्स्ट है, मगर जो लास्ट पर है, यानी कि ये